दोस्तों, अगर आप अपने गार्डन में एक अलग कलर के पत्तों वाला पौधा लगाना चाहते हैं, तो आप इस पर्पल हार्ट के पौधे को लगाइए। यह कटिंग के द्वारा बहुत ही आसानी से लग जाता है। इसे लगाने के लिए आप एक मैच्योर पौधे से एक स्टेम तोड़ लें। अब एक पहले से बने मिट्टी, जिसमें मिट्टी, कोकोपीट और वर्मी कंपोस्ट मिला हो, उसमें आप इसको गाड़ दें। कुछ दिनों के बाद इसमें रूट्स डेवलप हो जाएंगे और यह पूरे गमले में फैल जाएगा। Enjoy gardening and please follow us for more such informative videos.